वाला जो डिस्प्ले रहता है उसमें क्या है, साइड से पूरा गैप रहता है, डिस्प्ले थोड़ा ऊपर रहता है ना, उसके लिए हमने साइड से पूरा गम लगाए हुए हैं, ताकि डिस्प्ले का जो लाइट है वो बाहर की तरफ ना दिखाई दे। तो इसको रखते हैं अभी थोड़े दिन, 1-2 घंटे के लिए सूखने के लिए, बाद में रबर निकाल के पूरा क्लीन करेंगे।